पप्पू का परीक्षा पेपर चल रहा था। मैडम बहुत सख्त थी, इसीलिए नकल मारने का कोई मौका नहीं दे रही थी। पप्पू ने एक पर्ची मैम को दी तो मैडम पूरे पेपर के दौरान कुर्सी पर ही बैठी रही। सबने खूब नकल मारी। सभी बच्चों ने पूछा, अरे पप्पू, तूने पर्ची में ऐसा क्या लिखा था? पप्पू बोला, मैंने लिखा था, मैडम जी, आपकी सलवार पीछे से फटी हुई है। इसीलिए कहावत हो गई, पप्पू पास हो गया। प्रोफेसर ने हिंदी क्लास में पूछा, गाली की परिभाषा बताओ। स्टूडेंट बोला, अत्यधिक क्रोध आने पर शारीरिक रूप से हिंसा न करते हुए मौखिक रूप से की गई हिंसात्मक कार्रवाई के लिए चुने गए शब्दों का समूह, जिसके उच्चारण के पश्चात मन को असीम शांति का अनुभव होता है, उसे हम गाली कहते हैं। प्रोफेसर ने लड़के को गोद में उठाकर चुम्मा ले लिया। कृपया चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा प्लीज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग।